दोस्तों ये है पानी में तैरने वाली चिड़िया जिसका नाम है अमेरिकन डिपर। और ये चिड़िया पानी के अंदर कम से कम 10 से 30 फीट तक तैर सकती है और उसके साथ ही वो पानी की गहराई में कम से कम 6.5 फीट तक का गोता भी लगा सकती है और ये पानी के अंदर लगभग 1 मिनट तक जिंदा रह सकती है। दरअसल इसके शरीर में भी कई सारे ऐसे ही बदलाव हैं जिनके कारण ये पानी में जिंदा रहने में सक्षम है और ये चिड़िया पानी के अंदर छोटे मोटे कीड़े मकोड़े और उनके लार्वास को खाने में इस्तेमाल करती है। तो कैसी लगी ये अमेरिकन डिपर चिड़िया? अगर पसंद आया तो फिर वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, इंस्टा पर फॉलो, यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीजिए एनिमेलियन वर्ल्ड।